स्वागत है हमारे YouTube चैनल कलर्स ऑफ नेचर में। पिछले महीने जब हम शिमला में मॉल रोड पे थे तब एक बहुत ही अमेजिंग चीज़ देखने को मिली, जिसे देख के हम दंग रह गए। उम्मीद करता हूँ आपको भी ये वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और पसंद ना आए तो कमेंट करके हमें बताइए, ताकि आने वाली वीडियो और बेहतर बना पाऊँ। और वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, जिसमें हम नए वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। धन्यवाद।